जैसे मैंने अर्ज़ किया कि अगर आप इसको 7 दिन या 15 दिन या 20 दिन इसको मुसलसल इस्तेमाल रखेंगे, बेज़रर सी चीज़ें हैं, तो आपके जिस्म में एक तवानाई नौजवानी वापस लौट के आ जाएगी इंशाअल्लाह ताला। चीज़ें क्या हैं? 20 बादाम की गिरियाँ हैं। जिस मुल्क में आप रहते हैं उस मुल्क के बादाम आपने लेने हैं, उनका फ़ाइन पाउडर करना है, छिलका उतारने की ज़रूरत बिल्कुल कोई नहीं। 2 चम्मच शहद के हैं, आधा किलो दूध है और 1 चम्मच भर के खाने वाला देसी घी का है। बादाम का जो पाउडर है वो आपने देसी घी में मिक्स करके उसी के अंदर ही आपने शहद डाल लेनी है। उसको हल्की आग पे नीम ब्राउन करना है। जब नीम ब्राउन हो जाए तो उसमें वो दूध आपने डाल देना है। फिर उस दूध को जोश आने देना है। एक दफ़ा बॉयल होने के बाद आपने उसको नीम गर्म जब हो जाए, सोने से पहले आपने पी लेना है। पीने के बाद आप सुख का सांस लेंगे। वीडियो को वायरल कीजिएगा, वीडियो को लोगों तक शेयर कीजिएगा। खांसी जिसको होती है उसको पता होता है, लोग सो रहे होते हैं और वो खांस रहा होता है, बहुत परेशानी होती है इसकी। आप इसको ज़रूर लोगों तक शेयर कीजिएगा। हकीम एहसानुल्लाह वड़ैच हूँ, फाजिल तिब वजराहत हूँ, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से सनद याफ्ता हूँ। 0345669581 मेरा व्हाट्सअप और कॉल नंबर है। तिब के हवाले से, सेहत के हवाले से कोई मशवरा करना चाहें तो आप वहाँ पे वॉइस मैसेज कर सकते हैं।